ये देखिए, ये दिल्ली बायोडाइवर्सिटी पार्क है। देख सकते हैं दूर दूर तक ग्रीनरी है, हरियाली है। तो देखो सब लोग घूमने आए हैं यहाँ पे, और व्यू भी अच्छा है, एटमॉस्फेयर भी देखो कितना बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर व्यू भी। और देखो आसमान में भी बादल भी बहुत अच्छे हो रहे हैं। देखो ये देखिए, ये है हमारी जमुना जी। जमुना जी भी है हमारी। ये हमारे छोटे बच्चे हैं। अब तू वीडियो बनाने मत लग जाइयो, फोटो क्लिक करने के लिए बोला बस। एक मैडम को तो